सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। तू प्यासा है मैं पानी सनम, देखेगा क्या जवानी सनम। तू प्यासा है मैं पानी सनम, देखेगा क्या जवानी सनम। तू प्यासा है मैं पानी सनम। तो चलिए शुरू करते हैं। पता नहीं क्यों लड़की होके भी लड़की पसंद आ रही है। तू प्यासा है दिन में राधा रानी और रात में दिखाए अपनी जवानी। हम लोगों ने भी गरीबी देखी है।